एक घने जंगल में एक सुंदर हिरनी रहती थी। उसके दो चंचल बच्चे, बिंदु और बादल, हमेशा उसके साथ खेलते कूदते रहते थे। एक दिन जंगल में तेज बारिश होने लगी और नदी का पानी बढ़ गया। हिरनी अपने बच्चों को लेकर रास्ता ढूंढने लगी, पर पानी चारों ओर फैल चुका था। तभी एक मजबूत पेड़ गिरा और उसकी जड़ें पानी में पुल जैसी बन गई। हिरनी ने समझदारी से उसी पर चलकर अपने बच्चों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचा दिया। बारिश थमने पर वे सब खुशी से गले मिले और सुरक्षित रहने की सीख मिली।